हे गाइस, वेलकम बैक। तो वाटरफॉल मॉडल बहुत इजी टॉपिक है, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि 90% से भी ज़्यादा सॉफ्टवेयर इसी मॉडल पे बिल्डअप होते हैं। तो ये क्या है, क्यों यूज़ होता है और इसके फेजेस कौन से हैं, ये सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो देखते रहिएगा, हमारे साथ बने रहिएगा। तो सबसे पहली बात, इसे वाटरफॉल मॉडल क्यों कहा जाता है? क्योंकि आपने अगर ये डायग्राम देखी तो इसका जो फ्लो है वो बिल्कुल वाटरफॉल की तरह है, लेकिन इसका और एक रीज़न है। जैसे जैसे हम एक फेज कंप्लीट कर देते हैं, एक एक्टिविटी कंप्लीट कर देते हैं, अगर नीचे की एक्टिविटी के पास हम आ गए तो हम ऊपर नहीं जा सकते। मतलब वाटरफॉल में जैसे पानी ऊपर से नीचे आता है, वहाँ पर भी ऐसे ही करना पड़ेगा। वाटरफॉल मॉडल में हमें ऊपर से नीचे आना है, लेकिन हम नीचे से ऊपर नहीं जा सकते। तो ये बिल्कुल वाटरफॉल की तरह है, इसलिए इसे वाटरफॉल मॉडल कहा जाता है। अब इसमें जो फेजेस होते हैं वो कौन से होते हैं, ये देख लेते हैं। इसमें जो सबसे पहली फेज है वो है रिक्वायरमेंट लेना। रिक्वायरमेंट लेना मतलब क्या होता है? तो रिक्वायरमेंट लेना मतलब कस्टमर की नीड समझना, कस्टमर को क्या चाहिए। बहुत सारे बिजनेस या स्टार्टअप्स आपने देखा होगा, इसलिए फेल हो जाते हैं कि वो फाइंड आउट नहीं कर पाते कि कस्टमर को एग्जैक्ट क्या चाहिए, कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है, क्या चाहता है कस्टमर। अगर हम ये नहीं समझ पाए तो हम एक प्रोडक्ट नहीं बना सकते हैं एक अच्छी तरीके से। तो इसलिए हमें रिक्वायरमेंट को समझना भी पड़ता है। तो सबसे पहली बात रिक्वायरमेंट को लेना, और उसके बाद रिक्वायरमेंट का एनालिसिस करना कि कौन सी रिक्वायरमेंट हमें लेनी चाहिए कंसिडरेशन में, और रिक्वायरमेंट एग्जैक्टली क्या है ये समझना चाहिए। तो इसीलिए रिक्वायरमेंट एनालिसिस ये इसकी पहली फेज होती है। और जब हम दूसरी फेज की तरफ बढ़ते हैं तो दूसरी फेज होता है डिज़ाइनिंग। डिज़ाइन में क्या किया जाता है? तो डिज़ाइन में इंटरफेस बनाया जाता है। जैसे कि व्हाट्सएप का अगर हम एग्जांपल लेते हैं तो व्हाट्सएप पर चैट्स है, स्टेटस है और कॉल्स है। अगर हम इंस्टाग्राम पे जाते हैं तो कुछ अलग होगा, फेसबुक पे जाते हैं तो कुछ अलग होगा, अमेजोन पे जाते हैं तो प्रोडक्ट्स वगैरह दिखेंगे। तो ये हर एक सॉफ्टवेयर का इंटरफेस अलग होता है, जैसे कि हर एक सॉफ्टवेयर का पर्पस अलग होता है। तो इसीलिए हम पहले ही डिज़ाइन बना लेते हैं। अब तीसरी जो फेज़ है वो है डेवलपमेंट करना। तो तीसरी फेज़ में हम डेवलप करते हैं। डेवलपमेंट मतलब इम्प्लीमेंटेशन होता है, जिसमें हम कोडिंग करते हैं। तो ये बहुत बड़ा फेज़ है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जाता है। जब भी हम कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो कोडिंग में सबसे पहले हमें ये फिक्स करना पड़ता है कि हमें क्या करना चाहिए, मतलब लैंग्वेज कौन सी यूज़ करनी है, टीम कौन सी होगी। ये तो पहले ही कुछ ना कुछ डिसाइड होता है, लेकिन कोडिंग किस लैंग्वेज में होनी चाहिए वो भी देखना पड़ता है। और उस लैंग्वेज में उसकी कोडिंग स्टार्ट की जाती है, और उसके बाद ये सॉफ्टवेयर बना के कंप्लीट नहीं होता है। कोडिंग होने के बाद भी सॉफ्टवेयर कंप्लीट नहीं होता है। कोडिंग होने के बाद उसे टेस्ट करना पड़ता है। ये बाद की फेज़ है कोडिंग के बाद, जिसे हम डेवलपमेंट बोले थे। डेवलपमेंट के बाद में कोडिंग करना पड़ता है। क्या होता है, हमने जो कोड किया, हमने मतलब एक सॉफ्टवेयर तो बना लिया, लेकिन वो सॉफ्टवेयर सही से रन हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, जो हमें आउटपुट चाहिए वो आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये देखना पड़ता है। मतलब एक्सपेक्टेड आउटपुट क्या है और हमारा आया हुआ आउटपुट क्या है, उसका एक कंपैरिजन किया जाता है। और उसके बाद टेस्टिंग होने के बाद वो सॉफ्टवेयर अगर सक्सेसफुल है तो डिप्लॉयमेंट किया जाता है उस सॉफ्टवेयर का, मतलब वो सॉफ्टवेयर रिलीज़ किया जाता है, यूज़र को वो सबमिट किया जाता है। अब देखते हैं कि ये वाटरफॉल मॉडल यूज़ क्यों होता है। मतलब इतने तो सारे फेजेस हमने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में भी देखे थे, वही फेजेस यहाँ पर भी थे। लेकिन भाई यही मॉडल क्यों यूज़ होता है, बाकी के मॉडल्स क्यों नहीं यूज़ होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा? तो क्या है, बाकी के मॉडल्स भी यूज़ होते हैं, यूज़ नहीं होते ऐसा नहीं है। लेकिन वाटरफॉल मॉडल एक सिंपल मॉडल है। आप अगर छोटा प्रोजेक्ट बना रहे हो जहाँ पर ज़्यादा कुछ कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, जहाँ पर रिक्वायरमेंट क्लियर है, रिक्वायरमेंट क्लियर होनी चाहिए आपको क्या चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हम वापस नहीं जा सकते, फिर से हमें सॉफ्टवेयर पहले से स्टार्ट करना पड़ेगा। इसीलिए अगर हमारी रिक्वायरमेंट क्लियर है तो हम डायरेक्टली वाटरफॉल मॉडल यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही सिंपल मॉडल है, इसमें टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है और सारी आइडिया यहाँ पर क्लियर होती है। तो दोस्तों, वाटरफॉल मॉडल के बाद में बहुत सारे मॉडल्स हैं, जैसे कि वी मॉडल है, इंक्रीमेंटल मॉडल है, इटरेटिव अप्रोच होता है, अजाइल मेथोडोलॉजी होती है। तो ये सब हम बाद में कवर करने वाले हैं। अगर आप ऐसे ही वीडियोस चाहते हैं सॉफ्टवेयर के ऊपर या कंप्यूटर के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर, आप अगर इसमें इंटरेस्टेड है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखते रहिए। आज की वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।